दोस्तों वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल स्मार्ट जोन। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे यदि आप किसी से बात करते हैं और उसकी कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, उसको ना पता चले आपके मोबाइल में जैसे आवाज़ करने लगता है, दिस कॉल रिकॉर्डेड इज होने लगता है, इस तरह की आवाज़ न आए तो उसे कैसे बंद करना है ताकि हमारे जो दूसरा पर्सन बात कर रहा है हमसे उसको पता ना चले। कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स, हम बात करते करते कॉल रिकॉर्डिंग ऑन कर देते हैं और जिससे बात करते हैं उसको पता चल जाता है कि ये हमारी कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो उसे ना पता चले तो कैसे करना है, आपको अपने मोबाइल पर उसको बंद कर देना है। जो आवाज़ किया करता है जिस रिकॉर्डिंग होता है इस तरह कुछ, तो उसे बंद करना है। तो कैसे बंद करना है सिंपली एकदम आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे बंद करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स, अपने डायल पैड को ओपन कर लेना है। मैं यहाँ पर अपने डायल पैड को ओपन कर आपको बता रहा हूँ कैसे उसको ऑफ़ कर देना, बंद कर देना, ताकि जिससे बात कर रहे हैं उसको पता ना चले और हमारी कॉल रिकॉर्डिंग होती रहे। तो फ्रेंड्स, हम डायल पैड को ओपन कर लेते हैं। डायल पैड को ओपन करने के बाद यहाँ पर 3 डॉट पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, सेटिंग के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हमारे पास कई सारे ऑप्शन आ चुके हैं। यहाँ पर आपको दिखा दे रहा कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके मोबाइल के सामने भी आ चुका होगा। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा प्ले ऑडियो टोन इनसाइडर ऑफ दिस लैब। तो यहाँ पर आपको इसको ऑन कर देना। ऑन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एग्री कर देना है। एग्री करने के बाद फ्रेंड्स आपको दूसरे मोबाइल पर चेक कर लेना, लगाकर हमारे कॉल रिकॉर्डिंग ऑन कर ताकि आपको मेरे वीडियो पर विश्वास हो सके। लगाकर चेक कर लीजिए फ्रेंड्स। और वीडियो मेरा आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि मैं कोई भी टेक्निकल एंड नॉलेजेबल वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। आई होप यू, मैं आशा करता हूँ यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।